अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी अपनी सनम खान। सुबह सवेरा गुड मॉर्निंग। और ये देखिए जी, मैं तो रात को सो गई थी और जैसे ही मैं सुबह उठी तो धड़ाधड़ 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 बारिश हो रही थी। पीछे से ट्रेन गुजर रही, वो गुजर भी गया। लंघ जा। ट्रेन हल लंघ रही है, लंघ रही है। तो जी हाँ, मैं जैसे उठी तो मैंने देखा इतना खूबसूरत मौसम, इतना हसीन और तरीन मौसम, मैं आपको बता नहीं सकती। आप देख सकते हो कि ये देखें कि ये बारिश, ये बारिश, ये बारिश, ये बारिश, बारिश हो रही है और मैं एंजॉय कर रही हूँ। मज़ा आ रहा है मुझे, मैं बारिश को बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रही हूँ। तो बारिश मुझे बहुत पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है और बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इस टाइम तो सब एक्टर्स जो हैं वो सोए हुए हैं, सिर्फ़ और सिर्फ मैं उठी हुई हूँ और मेरे साथ मेरा एक एक्टर है बिशी खान, वो उठे हुए हैं। वो मैंने देखा सुबह सुबह यहाँ पे वॉक कर रहे थे, तो मैंने कहा भाई क्या कहते हैं सनम खान, मैं बारिश जो है ना वो एंजॉय कर रहा हूँ, तो आ जाओ बैठो। उसने फिर मुझे चाय पिलवाई, मैंने चाय पी और अभी मैं मौसम को एंजॉय कर रही हूँ। अभी तो मैं खैर किसी से आपकी बात नहीं करवा सकती क्योंकि सब लोग स्लीपिंग हैं, सब लोग सोए हुए हैं और मैं ही उठी हुई हूँ और मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। और आप देख सकते हो बारिश अभी तक हो रही है, ये देखो जरा, ये बारिश हो रही है और मैं अकेली एंजॉय कर रही हूँ बारिश को। तो ये लोग जब उठेंगे तो फिर मेरे ब्लॉग्स में देख सकेंगे कि मैंने कितना एंजॉय किया है। और ये देखें, ग्रीन ग्रीन माय फेवरेट, ग्रीन कलर मेरा फेवरेट है और बहुत ज़्यादा फेवरेट है। ठीक है, शुक्र है। हाँ बिशी, कैसे हैं आप? मैं ठीक। वॉक होगी तुम्हारी? ओ ये मुझे बताओ कि बारिश में वॉक कौन करता है? मज़ा इसलिए आता है कि बारिश में एंजॉय करने के लिए वॉक जरूरी है। बारिश में पागल वॉक कौन करता है, मैं ये पूछ रही हूँ सुबह सुबह। मैं करता हूँ, मैं पागल हूँ ना, मैं इसलिए करता हूँ। तुम पागल हो? हाँ, अल्लाह का शुक्र अदा इतना करो। प्यारा मौसम है, हर बंदा पागल होगा। अच्छा जी हाँ, तो आप लोगों ने मुझे जो है एप्रिशिएट ज़रूर करना है और लाइक भी करना है, कमेंट्स भी करने हैं और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब। और बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मोहब्बत और प्यार आपने सब यूट्यूबर को इज़्ज़त मोहब्बत प्यार सब लोगों को आपने दिया है, इसमें कोई शक नहीं है। और जो है जितने भी यूट्यूबर लोग हैं या जो भी किसी भी सोशल मीडिया से ताल्लुक़ रखता है, आप लोग उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हो। ठीक है, मुझे भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट करना है। आप मुझे जैसे जैसे सपोर्ट करते जाएंगे मैं आहिस्ता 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 अपनी मंजिल पे पहुंच जाऊंगी। तो मेरी मंजिल पे पहुंचाने के लिए आप लोगों की मुझे हेल्प की ज़रूरत है, आपकी मोहब्बत की ज़रूरत है और आपके फॉलो की ज़रूरत है और आपके कमेंट्स की ज़रूरत है और आपकी राय की ज़रूरत है। राय अपनी ज़रूर दीजिएगा कि आपको मेरे ब्लॉग्स कैसे लगते हैं, कैसे नहीं लगते। और मैंने कभी जब मैं शो पे होती हूँ तो तब भी अदरवाइज़ मेकअप करके आती हूँ। तो बाकी जो है मुझे ज़्यादा सिंपल रहना ज़्यादा पसंद है और मैं ज़्यादा सिंपल रहती हूँ और अपने कोलीग्स के साथ हंसी मजाक और काफ़ी चाहत और काफ़ी मोहब्बत बांटती हूँ। बट मुझे गुस्सा भी आता है, बहुत गुस्सा आता है, लेकिन रॉन्ग बात पे, अच्छी बात पे गुस्सा नहीं आता मुझे। जो लोग मेरे दोस्त मुझे जब तंग करते हैं, चिढ़ाते हैं मुझे, तो मुझे गुस्सा भी आता है। और कभी ना कभी ज़रूर आप मेरी गुस्से वाली वीडियो देखेंगे, ज़रूर देखेंगे, जिस ब्लॉग्स में मतलब अगर मौका मिला तो। लव यू गाइस, अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा आपने अपना ख्याल रखना है और मुझे याद रखना है और लाइक मुझे करते रहना आप। थैंक यू। और हाँ, मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है सनम खान देसी गर्ल। उसके बाद जो है क्या कहते हैं, फिर मुझे नाश्ता जो है ना वो बनवाओ और फिर दोपहर मैं नहाऊँगी, फिर उसके
शो की तैयारी करेंगे, ठीक है। ठीक हो। हमारे डबल शो होते हैं, तो इसलिए जो है वो थोड़ा सा टाइम लग जाता है मुझे। बाकी जो भी है मतलब कर लेते हैं। आ जाओ फ्याज, चलो। मुझे पानी पिलाओ अच्छा और रोटी से फ्राई करवाओ। और ये मेरा पानी है जी। हाँ देखें जी, सुबह सुबह उठी चाय, क्या बात है। अच्छा फ्याज जी, चाय भी पकड़ो, चाय रूम में रखो, इधर लेके आओ चाय रूम में। चल पकड़ ये ले। देखिए जी, ऐसा तो कुछ नसीब आपको ऐसा कर देखना है, ऐसा देखना है कि मैं ऐसे सुबह उठी हूँ तो पहले मैंने अल्लाह की रहमत देखी और उसके बाद फिर मुझे प्यास लग रही थी, पानी की बोतल मुझे मिली और साथ चाय। फॉलो मी। टिश्यू किधर है? ये पीछे पड़े हैं? वो पड़े सामने। ये तुम कब उठे हो? मैं भी अभी उठा हूँ। अभी उठे हो? हाँ जी। दूसरे ने साथ उठ गए तो बस मैं ही उठी। नहीं अभी आप और मैं। सबसे पहले मैं उठी हूँ। हाँ जी। चलो सारा अच्छा होगा। लाइटें तो चलाओ, लाइटें क्यों बंद की? बस इतनी है। बस इतनी लाइटें हैं। हाँ जी। अब बस कर दो तो। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। सब दोस्त ठीक होंगे। प्याज हाँ जी। पानी है? हाँ जी। पीने वाला? हाँ ये मुझे ना उसमें डाल के दो, ठीक है। अच्छा। बाहर मौसम कैसा है? बहुत अच्छा। हैं? बहुत अच्छा। बारिश भी आ रही। बारिश हो रही है? हाँ जी। सच्ची में? हाँ जी। दिखाओ जरा, कब से हो रही है? कब से हो रही बारिश? सुबह की हो रही है बारिश। कब से हो रही है? हाँ जी। Oh my God! आज तो दिन ही बड़ा खूबसूरत गुजरेगा। वाओ, क्या बात है गाइस। देखें ऐसे बस उठनी है उसको, अल्लाह पाक की रहमत हो रही है, मैं देख रही हूँ कितना खूबसूरत मौसम बना हुआ है, कितना प्यारा मौसम है। तो प्याज मौसम हम इंजॉय करते हैं, मौसम बहुत अच्छा है। और सबसे पहले जो है ना, मुझे प्याज जल्दी से जो है ना पानी में डाल के दो, ठीक है। कैल्शियम। हाँ वो मैं पी लूँ और उसके बाद फिर नाश्ता।